अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद आप ठीक होंगे। आज की एक न्यू वीडियो के साथ हाजिर। इधर चुन्नू मुन्नू मौज मस्ती कर रहे हैं जी। बाकी वो दूसरी तरफ कबूतरों को भी दाना डाल दिया हुआ है, तो अभी इन्हें भी डाल दिया हुआ था, इन्होंने तो खा दिया। ये चेक करें, ख़त्म कर दिया हुआ है। मेल चेक करें, ये ऊपर है और फीमेल नीचे बैठी हुई है, पानी पी रही।